वेलकम बैक गाइस, दिस इज देव एंड यू आर वाचिंग हार्डवायर। अब देखिए, रिसेंटली मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने मैकेनिकल कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग एंड ओवरव्यू किया था। वो रिव्यू वीडियो नहीं था क्योंकि मैं आफ्टर थोड़े यूजेस के बाद उसका रिव्यू वीडियो एक डालने वाला हूँ। अब देखिए, हर किसी को मैकेनिकल कीबोर्ड का रिक्वायरमेंट नहीं होता है। बहुत सारे बंदे ऐसे हैं जिनको जस्ट मैकेनिकल फील से मतलब है। उनको की स्वैपिंग या तो ब्लू स्विचेस, रेड स्विचेस, इससे कोई मतलब नहीं है। या तो बहुत सारे बेसिक यूजर्स है या तो फर्स्ट टाइम यूजर्स है जिनको एक अच्छा कीबोर्ड चाहिए जिसका बिल्ड क्वालिटी अच्छा हो, टाइपिंग एक्सपीरियंस अच्छा हो और थोड़े बहुत एस्थेटिक्स वगैरह लाइक एलईडी इफेक्ट्स, आरजीबी इफेक्ट्स वगैरह हो। तो आज के वीडियो में हम एक मेम्ब्रेन या तो सेमी मैकेनिकल या तो आप मैकेनिकल फील बोल सकते हो ऐसे एक कीबोर्ड का रिव्यू करने वाले हैं। तो कीबोर्ड सर्कल के तरफ से आता है। अब सर्कल देखिए, एक इंडियन ब्रांड है। आई एम नॉट श्योर ये कीबोर्ड इंडिया में बना है या तो एक रीब्रांडेड प्रोडक्ट है। आई एम नॉट श्योर दैट, क्योंकि बॉक्स में तो कंट्री ऑफ ओरिजिन चाइना लिखा हुआ है। तो जो भी हो, ये कीबोर्ड का नाम है सर्कल बैटल प्रो 7 कलर एलईडी कीबोर्ड। काफी लंबा नाम है गाइस। जो अब ये देखिए, ये कीबोर्ड मैं अराउंड 5 मंथ से यूज कर रहा हूँ और ये आपको नॉर्मली 1000 to 1500 के प्राइस रेंज में ये आपको मिल जाएगा। प्राइस काफी फ्लक्चुएट करते रहता है और इसके रिगार्डिंग मैं आप आज बात करने वाला हूँ कि आपको ये परचेस करना चाहिए या नहीं, और करना चाहिए तो क्यों, इसका एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अब गाइस देखिए, इसमें अनबॉक्स करने के लिए कुछ खास नहीं है। बॉक्स का ओवरव्यू बिल्कुल सिंपल है, चारों तरफ ब्रांडिंग है। बैक साइड में आपको एक बेसिक सा इंफॉर्मेशन मिल जाएगा, कहाँ मैन्युफैक्चर हुआ है क्या नहीं, और थोड़ा बहुत की कॉन्फ़िगरेशन वगैरह मिल जाएगा। बॉक्स को खोलते ही आपको कीबोर्ड दिखेगा और दो डॉक्यूमेंटेशन, एक आपका वारंटी कार्ड हो गया और ये एक आपका यूजर मैनुअल हो जाता है। अब कीबोर्ड का एक ओवरव्यू ले लेते हैं। अब देखिए, इसका जो केबल है ये ब्रेडेड आता है और ये 1.8 मीटर का है। क्वालिटी काफ़ी अच्छा है और इसका जो यूएसबी है गोल्ड प्लेटेड है और यूएसबी का जो मतलब बॉडी है काफ़ी अच्छा है। इसमें ब्रांडिंग किया गया है और काफ़ी स्टर्डी भी लगता है। अब कीबोर्ड का बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात कर लेते हैं। अब देखिए, कीबोर्ड फुल प्लास्टिक का बनाया हुआ है, मगर गाइस बिलीव मी, इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है गाइस। अब मुझे नहीं पता ये कीबोर्ड इतना भारी क्यों है, बहुत ही भारी है। मैंने बहुत सारे मैकेनिकल कीबोर्ड बहुत ब्रांडेड कंपनी के तरफ से भी देखे, मगर इतना भारी नहीं होता है। आई डोंट नो इतना भारी क्यों है। जस्ट इसको फील कराने के लिए वेट डाला गया है ना क्या, वो आई एम नॉट श्योर। बट इसका बिल्ड क्वालिटी एक्सटर्नली काफ़ी अच्छा है और इसका जो की क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छा है। ये डबल शॉट की कैप्स के साथ नहीं आता है, क्योंकि देखिए ये एक मतलब 1000-1500 का बजट का प्राइस रेंज का कीबोर्ड है। इसमें ये डबल शॉट तो देने वाला नहीं है। मगर गाइस बिलीव मी, मैं इसको 5 मंथ से यूज़ कर रहा हूँ और अभी भी इसका की में से कोई नंबर या कोई लेटर कुछ भी फेड नहीं हुआ है। तो की क्वालिटी भी, की कैप्स भी काफ़ी अच्छा है इसका। अब इसका नेक्स्ट जो आपको इसमें एडवांटेज मिलने वाला है वो इसमें आपको एलईडी इफेक्ट्स मिलने वाला है। ये देखिए, कोई आरजीबी वगैरह नहीं है, मगर इसमें 7 कलर का एलईडी का प्लेट लगाया हुआ है। तो आप इसमें कीबोर्ड ऑन कीबोर्ड बटन से ही आप इसको कंट्रोल कर सकते हो। इसको आप कलर साइकिल, ब्रीदिंग इफेक्ट डाल सकते हो, नहीं तो सिंगल कलर, कोई भी 7 सिंगल कलर एलईडी में इसको सेट करके रख सकते हो और ब्राइटनेस वगैरह भी इसका कंट्रोल कर सकते हो। बस इतना ही है। इसमें सॉफ्टवेयर सपोर्ट वगैरह आप एक्सपेक्ट कर नहीं सकते हो। और रिगार्डिंग इसका टाइपिंग एक्सपीरियंस, वो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ वीडियो में, या तो दिखाने वाला हूँ। तो पहले हम इसका टाइपिंग एक्सपीरियंस देखेंगे, फिर हम बात करेंगे क्या ये कीबोर्ड आपको परचेस करना चाहिए या नहीं, और परचेस करना चाहिए तो क्यों करना चाहिए। तो चलिए इसका टाइपिंग एक्सपीरियंस देख लेते हैं। अब गाइस, क्या आपको ये परचेस करना चाहिए? अब देखिए, अगर आपका बजट 1000 से 1500, 1000 to 1500 के बीच में है
और आपको मैटर नहीं करता एक मैकेनिकल कीबोर्ड हो या नहीं हो, जस्ट आपको एक मैकेनिकल फील चाहिए, तो आप ये कीबोर्ड वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए, क्योंकि इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा है, इसका टाइपिंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है, आपको प्रॉपर एक मैकेनिकल फील देगा। मैं आपको इतना भी बोल रहा हूँ, अगर कभी भी आप मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ नहीं किए हो या तो आप वंस इन ए लाइफ टाइम यूज़ किए हो कभी कभार, तो आपको अगर कोई ये बोलेगा दिस इज ए मैकेनिकल कीबोर्ड, आप डिलीट नहीं कर दोगे। और थर्ड आपका हो जाएगा, इसमें आपको बेसिक सा एक LED फीचर्स मिल जाएगा। आप अपने थीम के हिसाब से सिंगल कलर सेट कर सकते हो, साइकिल कर सकते हो, मगर आप इसको कस्टमाइज या तो कॉन्फ़िगर नहीं कर सकते हो। और इसका केबल क्वालिटी, बिल्ड क्वालिटी, इसका USB सारा अच्छा है गाइस। 5 मंथ से मुझे इसमें कोई कंप्लेंट नहीं, तो आपको डेफिनेटली ये परचेज करना चाहिए। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही था और होप यू लाइक द वीडियो, और काइंडली आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर भी कीजिए गाइस। काइंडली सब्सक्राइब, थोड़ा सब्सक्रिप्शन बढ़ाने में मुझे मदद भी कीजिए गाइस। थैंक यू गाइस।